क्या आपको पता है ये रेमेडी को अगर आप 1 चम्मच खा लेते हैं तो इससे सर्दी जुकाम दूर चली जाएगी, साथ में इम्यूनिटी पावर इतनी बढ़ेगी कि पूरी सर्दी आपको कोई बीमारी नहीं लगेगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने सेब लिए हैं। सेब आपको हरे वाले भी ले सकते हैं, लाल वाले भी ले सकते हैं, खट्टे भी ले सकते हैं, मीठे भी ले सकते हैं, लेकिन सबका तरीका अलग है, वो आपको मैं बनाते वक्त बताऊंगी। यहाँ पर मैंने 2 बड़े साइज के सेब लिए हैं, इनको हम छील लेंगे। पहले आप अच्छे से इन्हें धो ले। धोने के बाद इसे सूखे कपड़े से पोंछ ले। पोंछने के बाद इसे आप इस तरह से इनके छिलके उतार ले। आप चाहें तो काटने वाले चाकू से भी इनके छिलके उतार सकते हैं। और उतारने के बाद इसकी आप पीस छोटी-छोटी सी पीस हम करेंगे, जिससे कि ये बड़ी आसानी से पक जाए। सेब सभी को पता है कि हमारे शरीर के लिए सेब बहुत अच्छा काम करता है, भूख को बढ़ाता है, इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है, और एक सेब खाने से डॉक्टर के पास जाने के लिए वैद्य हमारे कहते हैं जरूरत नहीं पड़ती है। ऐसे सेब के बारे में कहा जाता है। अब कई बार बच्चे ऐसे नहीं खाते हैं तो हम इस तरह से भी खिला सकते हैं, जैसे मैं आपको बता रही हूँ। साथ में अगर आप सेब खा रहे हैं तो साथ में इसको भी अगर लेंगे 1 चम्मच डेली खाने के साथ, तो बहुत ज्यादा आपको फायदा मिलने लगेगा शरीर में। आप देखेंगे जितनी भी आपकी कमजोरी थी, थकान थी, पेट में भूख नहीं लग रही थी, या पेट का डाइजेशन अच्छा नहीं था, मुंह का स्वाद अच्छा नहीं था, सभी के लिए बहुत अच्छा ये काम करेगा। यहाँ पर सेब को मैं इस तरह से लंबे आकार में काट लूंगी। अब जैसे मैंने कहा कि खट्टे सेब है तो आपको सफेद सफेद नजर आएंगे, और अगर मीठे सेब है तो थोड़े से नरम नजर आएंगे। इसको आपको काटना ऐसे ही है, पतले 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 काटने से अच्छे से पक जाएंगे, जल्दी से पक जाएंगे, और बहुत जल्दी 5 मिनट के अंदर ये जो मैं बता रही हूँ चटनी आपको खट्टी मीठी, ये तैयार हो जाएगी। जो रेमेडी है ये किस तरह से गले की खराश को दूर करेगी ये चटनी, और किस तरह से आपकी जो कफ जमा हुआ है उसे ये निकालेगी, ये सारी हम वीडियो में बनाते वक्त मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पर हम चलिए पतली पतली स्लाइस कर लेते हैं। सेब के बारे में चलिए और बात कर लेते हैं। सेब खाने से जिन्हें कोलेस्ट्रॉल होता है वो बढ़िया मतलब सही होने लग जाता है, और नहीं है तो होगा नहीं। साथ में जो है भूख अच्छी बढ़ाता है, ये पेट के डाइजेशन को तो अच्छा करता ही करता है, बालों को बहुत अच्छा करता है। आपके दांत में जितनी कमजोरी है ना, दांत के जो दर्द होते हैं उन्हें ये जो है दूर कर देता है। चलिए जी, बातों ही बातों में हमने सेब के पतले पतले टुकड़े काट लिए हैं। मैंने 2 ही सेब का इस्तेमाल किया है, बड़ा साइज का सेब है। नाप में देखें तो 250 ग्राम के करीब, 300 ग्राम के करीब ये है। मैंने यहाँ पर 1 चम्मच देसी घी का इस्तेमाल किया है। आप यहाँ पर तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन रेमेडी बना रहे हैं, मतलब खाने के साथ साथ हम रेमेडी का भी इस्तेमाल करेंगे। जब हमारे घरों में ऐसे हमारी दादी नानियां बनाती थी ना, तो खाने में ही रेमेडी बना दिया करती थी, यानी कि दवाई का काम करती थी। आधी चम्मच के करीब जीरा डालेंगे जब अच्छे से घी गर्म हो जाए, और 1 चम्मच के करीब हम इसमें सौंफ डालेंगे। मोटी वाली सौंफ होती है ना, वो आप डाल दें, तो इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। सौंफ जो है पाचन तंत्र को बहुत अच्छा करती है, मतलब पाचक होती है। खाना खाने के बाद अगर आप 1 चम्मच सौंफ चबा करके खाते हैं, आपका डाइजेशन कितना भी बिगड़ा हुआ वो अच्छा हो जाता है। कभी अजमा करके आप देखना। ये अच्छे से जब ये कड़क जाए, क्रैकल हो जाए, रंग हल्का सा चेंज हुआ है, मैंने गैस की फ्लेम को इस टाइम पे बंद कर दिया है, आप धीमा भी कर सकते हैं। अब हम इसमें दालचीनी डालेंगे, साबुत दालचीनी आप डाल लें। नहीं है दालचीनी, दालचीनी का पाउडर है, तो उसे हम बाद में डालेंगे। कैसे डालेंगे वो बताऊंगी बाद में। जब आप दालचीनी डालें, यहाँ पर आप चाहें तो 1 से 1.5 इंच अदरक का टुकड़ा यहाँ पर आप कद्दूकस करके डाल सकते हैं। अब जो हमने सेब लिया था वो हम इसमें डाल देंगे। इसे देखिए, दालचीनी को डाल करके आप एक बार चला सकते हैं, इसका अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है इस तरह से जब हम कर देते हैं। आपको घी तेल और ज्यादा चाहिए तो आप इसमें ज्यादा कम भी कर सकती है, लेकिन मैंने बहुत कम मात्रा रखी है। चलिए जी, इसमें सेब डाल देते हैं, और इसे हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे नीचे से, और इसको धीमी आंच पर हम इसे पकाएंगे। आप चाहें तो अगर तेज गैस की फ्लेम पर चलाएं तो लगातार चलाना पड़ेगा, और अगर आप धीमी आंच रखेंगे तो ये धीरे धीरे पकेगा। नमक, मैं यहाँ पर सेंधा नमक का प्रयोग कर रही हूँ। सेंधा नमक बहुत अच्छा होता है, जिससे क्या होता है आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं। इस चटनी को, जो खट्टी मीठी मैं चटनी बता रही हूँ, इसे आप व्रत में भी खा सकते हैं। अब मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है, उसे आप कद्दूकस करके डालें। आप चाहें तो इसका पेस्ट ले सकते हैं, नहीं पेस्ट का इतना अच्छा स्वाद नहीं आएगा। जो आप कद्दूकस करके डालेंगे ना, घी में भून करके, उसका जो टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और आपको पता है, जो अदरक है वो गले की खराश को दूर करती है। गले की जितनी भी हमारी प्रॉब्लम होती है ना, सर्दी के मौसम में बैठ जाना, कफ जम जाना, इन सभी में अदरक बहुत अच्छा काम करती है। जब कभी ऐसे ठंडक वगैरह लगती है ना, तो हम कहते हैं ना अदरक वाली चाय पी लो। चलिए जी,
इसमें अदरक ये काम तो करेगी करेगी, साथ में इसका जो टेस्ट है बहुत अच्छा बढ़ाएगी। हम इसमें मसाले बहुत कम मात्रा में डाल रहे हैं, अदरक का फ्लेवर इसमें अच्छा आता ही आता है, साथ में जो है बॉडी में गर्माहट भी आएगी। जब आप ये बना करके बच्चों को देते हैं तो आप देखेंगे बच्चे में दिन दुगनी रात चौगुनी जो है, बच्चे में जो रोग होता था, जल्दी से जुकाम सर्दी लग जाती थी या फिर बच्चा जो है जल्दी से बीमार पड़ जाता था, वो भी नहीं होगा, क्योंकि बच्चे की जितनी नाजुक स्थिति होती है ना, उसमें भी ये बड़ा काम करती है। मैंने यहाँ पर आधी चम्मच के करीब भुना हुआ जीरा पाउडर डाला और साथ में इसे एक दो बार चला लिया। चलाने के बाद आप इसे ढक करके रख दें। यहाँ पर मैंने सेंधा नमक का प्रयोग किया है, आप नॉर्मल नमक ले सकते हैं। काला नमक लेंगे ना तो और भी अच्छा टेस्ट आएगा, मतलब बहुत महक बहुत अच्छी आएगी, पाचक भी हो जाएगा। आप उसे व्रत में नहीं खा सकते हैं, लेकिन डेली यूज के लिए बनाएं तो इसे आप बना सकते हैं। मैंने यहाँ से 2 से 3 मिनट इसे ढक के रखा और इसे चलाएंगे, क्योंकि सेब बहुत जल्दी से पक जाता है। जैसे मैंने कहा कि ये 5 से 7 मिनट में हमारी चटनी बन के तैयार हो जाती है। मैंने इसे चटनी का रूप दिया है, आप इसे जो मर्जी चाहे बोल सकते हैं, लेकिन ये बहुत अच्छा जो है, इसका टेस्ट जो है दवाई की तरह नहीं लगता है और बहुत अच्छा चटनी की तरह ही लगता है, खट्टी मीठी चटनी। हमारे सेब जो है, एप्पल जो है अच्छे से पक चुके हैं। आप देखें, ऐसे तोड़ करके देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये पक चुके हैं। और अब हम इसमें कुछ एक मसाले डालेंगे। जैसे अभी इसमें रंगत नहीं है तो रंगत के लिए हम इसमें मिर्ची वगैरह भी डालेंगे। कैसे डालेंगे, पहले हम इसे थोड़ा मैसर के साथ मैश कर लेते हैं। आपके पास मैसर नहीं है, क्या करें, तो आप ग्लास ले लीजिएगा, उसे उल्टा करके और इस तरह से मैश करेंगे ना तो ये मैश हो जाएगा। इससे क्या होगा, छोटे छोटे टुकड़े भी रहेंगे इसमें। जो सेब के छोटे छोटे टुकड़े होते हैं, खाने के टाइम पे बहुत अच्छे मजे के लगते हैं, साथ में जो है देखने भी बहुत अच्छी लगती है, और खाने की तो क्या बात है, जब आप बनाएंगे तभी आपको पता चलेगा ना। अभी आपको लग रहा है कि इसमें कोई भी रंगत नहीं है, खुशबू धीरे धीरे आएगी जब इसमें एक दो सामान और डालेंगे। जैसे लाल मिर्ची मैंने डाली है, अगर आपको लग रही है थोड़ी है तो आप इसमें थोड़ी सी और भी डाल सकते हैं। आधी चम्मच मैंने इसके अंदर काली मिर्ची का पाउडर डाला है और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्ची डाली है, ताकि इसकी रंगत अच्छी आए। आपके पास कश्मीरी लाल मिर्ची नहीं है, जो रेगुलर मिर्च खाते हैं वो डाल सकते हैं। और काली मिर्ची का पाउडर आप चाहें तो ताजी कूट कर भी डाल सकते हैं, आप चाहें तो पाउडर भी मिला सकते हैं, ठीक है। अब इसको हम मिक्स करेंगे, 1-2 मिनट के लिए इसे हम भूनेंगे, ताकि मिर्ची मसाले जो हमने डाले हैं ये अच्छे से भून जाए। चलिए जी, मैंने आपको ये कहा था कि दालचीनी का पाउडर हम कब इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पर आप 2 से 3 चुटकी दालचीनी का पाउडर यहाँ पर इस्तेमाल कर सकती हैं। चम्मच के हिसाब से देखिए तो चाय का जो चम्मच होता है ना, वो आपको 1/4 चम्मच, मतलब इतना आपको दालचीनी का पाउडर इसमें डालना है, जो बहुत ही अच्छी इसके अंदर खुशबू लेकर के आता है। साथ में जो है, जो हमारा कफ वगैरह होता है अंदर से, उसे ये मजबूत करता है, हमारे जो पाचन तंत्र है उसे भी ये मजबूत करता है। आप चाहें यहाँ पर गुड़ को कद्दूकस करके डाल सकते हैं, आप चाहें तो गुड़ और चीनी दोनों को आप मिक्स करके डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर देसी खांड का प्रयोग किया है, आप यहाँ पर ब्राउन शुगर का इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब जो आपके पास है आप वो डाल लें। और मैंने यहाँ पर जो शुगर ली है, ये क्या है, देसी खांड जो मैंने ली है ना, ये क्या होता है कि पेट के लिए बहुत बढ़िया होती है, हमारे हाजमे के लिए बहुत बढ़िया होती है। और चीनी अगर आप डाल रहे हैं तो चीनी और गुड़ को बराबर मात्रा में करके डाल सकते हैं। कितनी डालें, अगर आपके पास 500 ग्राम के करीब सेब है तो आप इसमें 3 से 350 ग्राम तक आप इसमें चीनी और वो गुड़ मिला करके इसमें आधा आधा डाल सकते हैं, या फिर एक भी डाल सकते हैं, खाली गुड़ की बना सकते हैं, खाली चीनी की बना सकते हैं, मतलब जो आपको अच्छा लगे ना आप उसकी बना सकते हैं। अगर सेब खट्टा ज्यादा है तो थोड़ी सी चीनी ज्यादा लगेगी, मीठा ज्यादा लगेगा। सेब मीठे हैं तो चीनी थोड़ी कम लगेगी, ठीक है। मैंने यहाँ पर आधा कप से थोड़ी कम इसमें अंदर शुगर डाली है, जो बहुत अच्छा इसके अंदर मिठास देगी। अब आपको खट्टापन चाहिए, मतलब मीठा आपका ज्यादा सेब है, तो यहाँ पर आप एक नींबू का रस, बड़ा वाला नींबू का रस होता है ना, वो इसमें डाल सकते हैं। फिर इसमें आपको खटास, मिठास, तीखा और चरचरा सा टेस्ट आने का बहुत अच्छा मजे का बन जाएगा। अगर आपके घर में नींबू अच्छा ज्यादा पसंद नहीं करते हैं, कई के घर में खट्टा ज्यादा पसंद नहीं करते हैं, तो क्या करेंगे, आप इस चीज को, इस दवाई को, इस औषधि को, इस खट्टी मीठी चटनी को आप इसी तरह भी प्रयोग में ले सकते हैं। मतलब मैंने आपको दोनों तरीका बता दिया। अब मैंने जी देसी खांड डाली है तो इसे जारा चलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, चीनी डालोगे तो उसे जारा चलाने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि चीनी पानी छोड़ती है। बस 1 चम्मच आप खिला दीजिए इसे, रोटी के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ भी, अलग से कुछ नहीं करने की जरूरत है। आप ऐसे ही 1 चम्मच भर के खा जाएंगे, इतना स्वादिष्ट ये। एक च्यवनप्राश नहीं होता,
इस तरह से इसे टेस्ट आता है और बहुत ही बढ़िया स्वाद तो मैं क्या बोलूँ, मैंने बनाई है, मुझे पता है इसका स्वाद। जब आप खुद बनाएँगे तो कमेंट करने पे मजबूर हो जाएँगे। तो ज़रूर कमेंट करके बताना, एक लाइक दे करके ज़रूर जाना, ताकि मुझे पता चल सके कि मेरी सब्सक्राइबर फैमिली को इसमें से क्या-क्या चीज़ अच्छी लगी।